Hey, welcome back to our channel. In this video, I want to tell you how to fix Bluetooth problem. Bluetooth डिवाइस कनेक्ट नहीं हो रहा है या तो कनेक्ट हो रहा है लेकिन वन साइड में साउंड नहीं आ रहा है। इस तरह का हर एक ब्लूटूथ रिलेटेड प्रॉब्लम को अब हमारा वीडियो देखकर सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों, इन सभी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे पहले अब अपना डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट कीजिए। रिस्टार्ट का मतलब है फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके वापस ऑन कर लेना। ज़्यादातर समय मोबाइल रिस्टार्ट करने से 90% ब्लूटूथ रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं। तो सबसे पहले आप अपना डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट करके देखिए। रिस्टार्ट करने से अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं हुआ है तो आप सेकंड स्टेप फॉलो कीजिए। दोस्तों, अगर आपके दो ईयरबड्स में से एक में साउंड नहीं आते हैं तो मैं आपको बता दूँ कि ये फ़ोन का प्रॉब्लम नहीं है, ये ईयरपॉड डिवाइस का प्रॉब्लम है। इसको ठीक करने के लिए दो ईयरपॉड डिवाइस को एक बार रीसेट करना पड़ेगा। रीसेट करने के लिए यूट्यूब पर उस डिवाइस का मॉडल नंबर लिख कर सर्च कीजिए, आपको ईयरपॉड रीसेट वीडियो मिल जाएगा। एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में ब्लूटूथ ईयरपॉड्स कनेक्ट करने से पहले रीसेट करना होते हैं, नहीं तो पेयरिंग प्रॉब्लम होगा और एक साइड में साउंड नहीं आएगा। जब भी आप फर्स्ट टाइम कनेक्ट करेंगे पेयरिंग मोड एक्टिवेट करना ना भूलें। स्टेप नंबर 3, अगर फ़ोन में कोई प्रॉब्लम है तो अब अपने फ़ोन में ब्लूटूथ सेटिंग्स को एक बार रीसेट कर सकते हैं। ब्लूटूथ सेटिंग्स रीसेट करने के लिए फ़ोन सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स ओपन करने के बाद यहाँ सर्च बार पे फाइंड करेंगे रीसेट नेटवर्क। फिर आपके सामने एक इंस्ट्रक्शन आएगा, इस पर टैप करके आप सीधा रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स में जा सकते हैं। या तो फ़ोन सेटिंग्स ओपन करने के बाद स्क्रॉल करके नीचे नीचे आइए, नेक्स्ट सिस्टम सेटिंग्स, इसके बाद बैकअप एंड रीसेट पे टैप करेंगे। बैकअप एंड रीसेट सेटिंग्स को खोलते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। नेक्स्ट रीसेट फ़ोन में जाना है। यहाँ से आप नेटवर्क सेटिंग्स, ऑल फ़ोन सेटिंग्स और पूरा डिवाइस रीसेट कर सकते हैं। नेटवर्क सेटिंग रीसेट करने से वाईफाई, ब्लूटूथ और मोबाइल नेटवर्क डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स में सेट हो जाएंगे। यहाँ रीसेट सेटिंग्स पर टैप करते ही नेटवर्क सेटिंग रीसेट होना शुरू हो गया है। नेटवर्क रीसेट कंप्लीट। अब फ़ोन सेटिंग्स ओपन करके ब्लूटूथ में जाइए। इसके बाद अपना ब्लूटूथ हेडसेट टर्न ऑन करके पेयरिंग मोड एक्टिवेट कर लीजिए। कुछ देर बाद अवेलेबल डिवाइस के नीचे डिवाइस का नेम दिखाई देगा, फिर यहाँ से पेयरिंग कर सकते हैं। ब्लूटूथ डिवाइस में कितना बैटरी अवेलेबल है उसका परसेंटेज लेवल इधर देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, बेसिकली इन सारे प्रोसेस को फॉलो करने से आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। अगर फिर भी कुछ इशू रह जाते हैं तो इसे एक बार अनपेयर करके वापस पेयरिंग कर लेना। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल था। तो इस वीडियो को लाइक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।